हेलो गाइस, मैंने अभी इसका चेन सेट वगैरह चेंज किया है। लेट्स सी कि मैंने बराबर तरीके से किया या नहीं। नॉट अ मैकेनिक, लेकिन खुद का थोड़ा बहुत पर्सनल काम तो आना ही चाहिए गाड़ी का बेसिक्स। अभी सिर्फ इसका चेन सेट बदला है मैंने, नथिंग एल्स, ओनली चेन सेट। और अभी धीरे धीरे बाकी चीज़ें भी चेंज करनी है इसमें जिन पे जंग लग गया है, जैसे ये लाइन्स, बोल्ट्स। ये बेचारा लूज है। मैं इसको भगा भी इसलिए नहीं रहा था बिकॉज मुझे लग रहा था कि देयर इज़ अ चांस कहीं चेन टूट ना जाए। तो मैं अभी चेन सेट बदला है। अभी मैंने सिर्फ आगे वाला बदला, पीछे वाला गियर अभी तक नहीं बदला मैंने इसका। पीछे का चेंज पॉकेट नहीं चेंज किया क्योंकि थोड़ा काम ज़्यादा हो रहा था, मेरे पास टाइम कम था। ओके, वी आर गोइंग। पढ़ाई आई एम होपिंग एंगल सीधा हो इसका, क्योंकि बिना माइक के बहुत ज़्यादा लोचा हो रहा है। बिना माइक के ये व्लॉगिंग के लिए नहीं, सिर्फ रील्स के लिए वीडियोस बन रही है। ये व्लॉगिंग के लिए भी वीडियोस चाहिए, इसके लिए माइक लेना पड़ेगा। अभी मैंने उबॉन का देखा तो है, उस पर क्या नाम है, ये अपना मतलब दुकान है यहाँ पे एक जो माइक वगैरह देता है। हाय हाय मिस्टर पपी सिंह, हाय मिस्टर पपी। ओके सो तो मुझे जल्दी चलानी पड़ेगी। बड़ा अच्छी बात है कि वो शांत हो गया, लेकिन मुझे इसके क्लच और एक्सीलरेटर वायर भी चेंज करने पड़ेंगे। मुझे लग रहा है उनमें भी जंग लग गया होगा। ये मेरे साथ इसी गाड़ी के साथ हुए जितने भी लोचे हुए हैं। क्लच केबल टूटना, एक्सीलरेटर केबल टूटना, स्टार्ट ना होना, बैटरी उतर जाना, जितनी प्रॉब्लम्स है सब इसी में आई है। आई नो इस टाइम पे हद से ज़्यादा गंदी दिख रही है ये, बट मेरा गाड़ी धोती बरसात आ जाती है। अभी मैंने मेरी कार धोई थी, साफ़ करी थी मेहनत करके, उसी शाम को बरसात। इससे पहले मैंने मेरी अपाची को साफ़ किया, फिर से उसी शाम को बरसात। अरे यार गाड़ी साफ़ ही नहीं करनी है, जब साफ़ करो तभी बरसात आ जाती है, वापस गंदी हो जाती है इतनी। रिमेंबर ऑल दिस शिट। फाइनल दिस कट साउंड कितना रिलैक्स। अब बचता है खाली इसका टेप पिट्स की सेटिंग और जनरल सर्विस, फिर ये बदलूँगा मैं अभी। और ये जो टुटुक लटक गया ये अभी चेंज करूँगा, ये अभी पूछ लूँगा। अभी होगा ट्यूशन में तो अभी क्या भी वैसा कर लेंगे। चलिए वैसे ट्रांसमिशन ऑफ पावर सुधर गया है।